Uh, सर ये बात तो है कि ये यहाँ इस्तांबुल में भी बहुत ज्यादा गुस्सा करते हैं हर बात में अगर hmm. कभी कुछ कोई छोटी सी बात बच्ची की अगर बच्चे मेरे जैसे बच्चे बाहर खेल रहे थे अगर कोई बात हो जाए तो बाकायदा वो उनकी मदर लड़ना लड़ने आ जाती है uh -huh. <laughs> तो, मैंने कर, तो ये चीज है इन, इन में ना गुस्सा जैसे हमने हमनेबर काम करवाया तो hmm. सर जरा सा जरा सी कोई चीज लगवानी थी कि वो मुझे नहीं लगता था कि वो थ्री हंड्रेड ले रहा है उसने मांगे तो वो टू नाइन नहीं मतलब अगर एक नल लगवान नल लगवाना तो है तो है सिर्फ तो ये ये का है, तो तो हमारे पास कोई ऐसे इनके अपने काम में exactly. और इस तरह का भी एक्सपीरियंस है जिस बिल्डिंग में मैं रह रहा हूँ <laughs> इस बिल्डिंग में एक फैमिली को एक फैमिली ने टिकने नहीं दिया जो फैमिली को टिकने नहीं दिया वो सीरियन फैमिली कह लें सीरियन कह लें या बारह किसी अरब कंट्री शाम के जहाँ पे भी और आ, जो जिसने टिकने नहीं दिया वो तुर्क है और वजह क्या बनाई रखी उसने उनकी नाक में दम करके रख रखा के रक, सफा, साफ नहीं है ये लोग सफाई नहीं रखते उनको जनाब आए दिन कोई ना कोई ना तंग किए रखती थी अल्टीमेटली उसने उनको एक दफा पहले निकाला वो कुछ अर्सा इधर उधर घूम के कुछ जगह पे रह के दोबारा फिर वो आ गए फिर वो आ, काफी अरसा निकाल गए लेकिन ये है कि उस बंदी ने उनको टिकने नहीं दिया अल्टीमेटली वो निकल गए नहीं सर ये बात तो है कि ये अपने आप को बहुत ज्यादा साफ समझते हैं हम लोगों को गंदा समझते हैं क्योंकि सर हम मेरा पीछे ना बादशे वाला एरिया है

चलें थोड़ा सा इसको देख लेते हैं इस तरह के मामला इनके हैं जो कि हम एज ए फॉरनर हमें बर्दाश्त ही करने पड़ते हैं खैर हमारे साथ उनका रिलेशन काफ़ी अच्छा है शुरू में थोड़ा बहुत उन्होंने किया हमारे साथ भी करने की कोशिश की लेकिन यह है कि ओवरऑल हमारे साथ अब तो शुरू में असल में वो मुझे उनका उनको पता नहीं था कि मैं कहाँ से हूँ जब से मैंने उनको दो चार बार याद करवाया ना कि मैं पाकिस्तान से हूँ तो मेरे साथ मतलब हमारी पूरी फैमिली के साथ ही उनका रवैया अच्छा है इतना बता देना भी बात जो है ना कि आप पाकिस्तान से हैं काफी रवैया इनका तब्दील कर देता बाहर हम घूम फिर रहे हो ना तो पूछते है से हैं जैसे अकारतवाली नजर से देखते हैं लेकिन जो ही बताओ ना पाकिस्तान

Uh, क्या हुआ है तुम्हारे मुल्क में और ये वो जब शिबाश शरीफ का खास तौर पे सऊदी अरेबिया का चक्कर लगा था ना तो सऊदी अरेबिया को ये पसंद नहीं करते तो उस वजह से और ज्यादा उनको उसके मतलब वो खिलाफ बोल रहे थे शिबाश शरीफ के हां जी आगे लेसन होगा कि नहीं होगा

तो जब हमने पहली दफा की के अंदर पड़ी थी उसमें भी क्या कहते थे बु दौलाप अलग होता था और ये की अलग होती थी ठीक है जी. तो ये सोरूए की अलग ही होती है सोरूए की पीछे लफज के साथ अटैच नहीं होती और जब भी हम सफिक्स लगाने लगते हैं वो चाहे साथ अटैच हो रहा हो पिछले लफज के साथ या उससे अलग लिखा जा रहा हो हम जब वावल हारमोनी कैरी करना चाह रहे होते हैं तो उसमें पिछले इस जो भी हो लफज हो उसका आखिरी वावल देख लेते हैं और उस वावल की बेस पे आगे वावल हारमोनी कैरी करते हैं ठीक है जी ये बिल्कुल बेसिक बात है चले एक अन्य औला जाम ये जो हमने शुरू में पढ़ा था ना इसमें नहीं लेकिन इससे शायद पिछले में पढ़ा था कि मीमार ओला जाम एमेकलीला जाम ये वै, वैसे इनको वो वाले जुमले यहाँ पे डालने चाहिए थे जाक, जाएम। जाएम तो खैर नहीं इधर होएगा लेकिन ऊपर वाले तीन तीन जो जुमले हैं वो तीनों के तीनों ही इनको बे के बे बोलुमु के अंदर डालने चाहिए थे अच्छा जी इके आए सोनरा अननेला जाम दो महीने बाद मैं वालदा बन जाऊंगी या हो जाऊँगी अः प्रोजेना जग ये प्रोजेक्ट कल तक तैयार नहीं होगा यारन मसिनस। कल आप घर पे होंगे क्या सोनरा योरगुन काम के बाद जॉब के बाद आप थके नहीं होंगे क्या इस तरह से इसको ट्रांसलेट करेंगे ऊपर वाले टेबल के अंदर स्टिल कोई क्वेश्चन है आ, किसी का भी तो वो पूछ सकते हैं मैं एक्सप्लेन कर दूंगा अदरवाइज हम इससे नेक्स्ट पेज पे कुछ इससे रेलिवेंट एक्सरसाइज है उसको हम कर लेते हैं जी आज के दिन में वैसे ज्यादा बातें हुई हैं पढ़ाई कम हुई है अभी हैं सर दस पंद्रह बारह मिनट इसमें इंशाल्लाह पढ़ाई कर लेते उसमें उसमें जो है ना वो काफी कवर हो जाएगा इंशाल्लाह इंशाल्लाह जी किसी का कोई सवाल इस टेबल में से खास तौर पे क्योंकि इसको मैंने इतना डिटेल में एक्सप्लेन इस वजह से नहीं किया क्योंकि सिवाय इस इसम इसम वाले पार्ट के इसमें एडिशन कोई नहीं हुई जो फील जुमले में हमने जो पढ़ा है वही सारा यहाँ पे रिपीट हो रहा है हम अगर इसको इरेज कर देना इस वाले हिस्से को और ये समझे कि यहाँ पे ओलमक फील है हमारी और हमने ओलमक के साथ गले जमान की सारी वो लगानी है तो आप देखेंगे कोई फर्क ही नहीं आया ठीक है जी तो इस वजह जीज़ से जो है मैंने इसको ज्यादा उसमें डिटेल में एक्सप्लेन नहीं किया तो आप आप का कोई सवाल स्टिल हो आज पूछना है आज पूछ लें नेक्स्ट क्लास में पूछना तो नेक्स्ट में पूछ सकते हैं राइट सर आगे पढ़ लेते हैं आगे पढ़ लेते हैं जी आ... अशाद की बोशलुक लारा और लारा नहीं है लार है लारो और ने की सोल दूर है हम्म अच्छा पहला वाला है बू सौता दिशारा चिकमयन हस्ता उला जैक्सन सब सनस सनस होना चाहिए चिकमयन है मयन चिकमा नहीं है अमीर की पी और उसके साथ जो है वो आ, ये इसीम जुमले लरिंदे गैलेज एक जमान है तो हमें यहाँ से हिंट लेना चाहिए था कि ये सिज की बात हो रही है सेन की बात नहीं हो रही जीज़ आगे है जो वो थर्ड पर्सन है मैं अपनी बात नहीं कर रहा हूँ मैं अपने वालिद की बात कर रहा हूँ तो बाब, वो इस वक्त यहाँ पे मौजूद नहीं है थर्ड पर्सन की बात है ना आप है ना मैं हूँ बल्कि बाबाम है सेने ये की मीनिंग जो है अगले साल अगले में साल करेंगे? अगले साल अगले साल ये सेने ये हफ्ता या इस तरह करके ये इस्तेमाल करते हैं ठीक महीने के लिए नहीं करते महीने में ये गैले जैका ही करते हैं लोग जाना शुरू हो गए क्लास से जल्दी कर लें अच्छा मैं कर मैंने कहा शायद सब एक-एक कर रहे हैं नहीं आप कर रही हैं ना आप तो इंतजार कर रहे हैं अच्छा लुट्स वेन शोनलार है दिए पाकेटी सर इसमें भी ऑर्डर ही होगा ना ओला जैक्सन नहीं ऑर्डर नहीं होगा यहाँ पे जो है वो हमने इसी ले लेंगे गैलेजेक जमान लगाना है ओला जैक यहाँ पे चिक मायन के अंदर जो है वो अमीर की पी थी आगे अमीर की पी नहीं है

ठीक है, के? पहले का है पहले की जहरा बेटी एक महीने बाद डॉक्टर हो जाएगी बन जाएगी और आज हवा यानी आज मौसम जो है बारिश वाला है अपनी जो अम्ब्रेला है उसको ना भूलना इधर तो आ गए वापिस हैदर कहाँ चले गए थे सर वो इंटरनेट के शो हो गए हम्म यार इन सनाब आप कौन से इंटरनेट यूज करते हैं सर तो ये तुर्क टेलीकॉम तुर्क टेलीकॉम हम भी करते हैं हमें तो इतना मसला नहीं होता नहीं सर हमारा तो कुछ ज्यादा ही हो रहा होता क्या वजह पता नहीं अभी बोला है हमने आप लोग ज्यादा गेम्स तो नहीं खेलते नहीं यूज ज्यादा होता है वही ना यूज ज्यादा होने की वजह से ही ना अदरवाइज मैं भी जब ज्यादा यूज करता हूँ जैसे मेरी अपलोडिंग होती है ज्यादा वीडियोस वगैरह की तो मुझे भी बाजो का तंग करना शुरू कर अच्छा यारन सना बोला चक चौक चालीस बायो दान अलेनिन आलिन खादेशी बिल्कुल ठीक है ने ने किसी किसी के ट्रांसलेशन की ज़रूरत तो पूछ लें। का मतलब है वो आर्मी ऑफिसर बन जाएगा और बायो दान बाथरूम से निकलो मैंने आ, शेव करनी है यारन सना बोला जग चौक चलिश कल इम्तहान होगा ज्यादा मेहनत करो ज्यादा सबक पढ़ो अच्छा ये दिनले में जो है वो आ, कर लें या नेक्स्ट टाइम करना है नेक्स्ट में सात मिनट में मुश्किल हो जाएगा ट्राई करके ये वाला है थोड़ा सा इस तरह का कि इसको अटेम्प्ट नहीं किया जा सकेगा आप लोग सुन लें इसको और अगर जवाब दे पाए तो दे दीजिएगा नहीं तो फिर नेक्स्ट क्लास में कर लेंगे आठ मिनट दस सेकंड पे है ucuza yolculuk yapacak. 15 gün tatil olacak. Benim adım Şükrü. 65 yaşındayım. Ve yarın doğum günüm. Oğlum doğum günümde bizi tatile götürecek. Tatile gelinin ve torunun da gelecek. Biz hep beraber İzmir'de yaşıyoruz. Sizce biz nereye gideceğiz? Bunu ben size söylemeyeceğim. Orasını siz tahmin edeceksiniz. İşte sizin için bazı ipuçları. Rezervasyonu oğlum yapacak. Biletlerimizi alacak. Orası Türkiye'nin dışında bir yer. Uçakla yaklaşık 10 saatte gideceğiz. Valizimizi yazlık kıyafetlerimizi koyacağız. Çünkü orası çok sıcak bir yer. Orada çok güzel sahiller var. Sahilde kumda yatacağım. Ve bol bol güneşleneceğim. Çünkü benim romatizmam var. Oranın havası çok nemli. Pasifik Okyanusu kıyısında bir yer. Orada aniden yağmur yağıyor. Onun için yağmurluklarımızı da yanımıza alacağız. Oradaki tapınakları ziyaret edeceğiz. Okyanusa dalacağız. Okyanus'taki çeşitli balıkları göreceğiz. Oranın halkı gibi biz de yöresel kıyafetler giyeceğiz. Lokantada balık yiyeceğiz. Ev dekorasyonu için ahşap ürünler alacağız. Bembeyaz kumlu plajlarını gezeceğiz. Yanar Dağlar'ın eteklerindeki pirinç tarlalarını göreceğiz. Oradaki halkın yöresel dansları eşliğinde eğleneceğiz. Değişik soslu ve baharatlı özel yemeklerinin tadına bakacağız. Gel. Tekrar <laughs> çalana ki जरूरत ben de Benim adım Şükrü. 65 yaşındayım ve yarın doğum günüm. Oğlum doğum günümde bizi tatile götürecek. Tatile gelinim ve torunum da gelecek. Biz hep beraber İzmir'de yaşıyoruz. Sizce biz nereye gideceğiz? Bunu ben size söylemeyeceğim. Orasını siz tahmin edeceksiniz. İşte! Sizin için bazı ipuçları. Rezervasyonu oğlum yapacak. Biletlerimizi alacak. Orası Türkiye'nin dışında bir yer. Uçakla yaklaşık 10 saatte gideceğiz. Valizimize yazlık kıyafetlerimizi koyacağız. Çünkü orası çok sıcak bir yer. Orada çok güzel sahiller var. Sahilde kumda yatacağım. Ve bol bol güneşleneceğim. Çünkü benim romatizmam var. Oranın havası çok nemli. Pasifik Okyanusu kıyısında bir yer. Orada aniden yağmur yağıyor. Onun için yağmurluklarımızı da yanımıza alacağız. Oradaki tapınakları ziyaret edeceğiz. Okyanusa dalacağız. Okyanustaki çeşitli balıkları göreceğiz. Oranın halkı gibi biz de yöresel kıyafetler giyeceğiz. Lokantada balık yiyeceğiz. Ev dekorasyonu için ahşap ürünler alacağız. Bembeyaz kumlu plajlarını gezeceğiz. Yanar Dağların eteklerindeki pirinç tarlalarını göreceğiz. Oradaki halkın yöresel dansları eşliğinde eğleneceğiz. Değişik soslu ve baharatlı özel yemeklerinin tadına bakacağız. Caneci, bir daha orsun ne gaybats time? Bir kere dinleyin, sonra inşallah. Benim adım Şükrü, 65 yaşındayım ve yarın doğum günüm. Oğlum doğum günümde bizi tatile götürecek. Tatile gelinim ve torunum da gelecek. Biz hep beraber İzmir'de yaşıyoruz. Sizce biz nereye gideceğiz? Bunu ben size söylemeyeceğim. Orasını siz tahmin edeceksiniz. İşte sizin için bazı ipuçları. Rezervasyonu oğlum yapacak. Biletlerimizi alacak. Orası Türkiye'nin dışında bir yer. Uçakla yaklaşık 10 saatte gideceğiz. Valizimize yazlık kıyafetlerimizi koyacağız. Çünkü orası çok sıcak bir yer. Orada çok güzel sahiller var. Sahilde kumda yatacağım ve bol bol güneşleneceğim. Çünkü benim romatizmam var. Oranın havası çok nemli. Pasifik okyanusu kıyısında bir yer. Orada aniden yağmur yağıyor. Onun için yağmurluklarımızı da yanımıza alacağız. Oradaki tapınakları ziyaret edeceğiz. Okyanusa dalacağız. Okyanustaki çeşitli balıkları göreceğiz. Oranın halkı gibi biz de yöresel kıyafetler giyeceğiz. Lokantada balık yiyeceğiz. Ev dekorasyonu için ahşap ürünler alacağız. Bembeyaz kumlu plajlarını gezeceğiz. Yanar Dağlar'ın eteklerindeki pirinç tarlalarını göreceğiz. Oradaki halkın yöresel dansları eşliğinde eğleneceğiz. Değişik soslu ve baharatlı özel yemeklerinin tadına bakacağız. Challenge, ṭik. Eid'ke bad inşallah herkese hayırlı bayramlar.